Hello everyone, this is Shalini, PGT Biology in Alpha Public Senior Secondary School, Parthi. And this is first unit of biology of 11th class, the diversity in living world. Now, what does diversity in living world means? This means variety of different forms of life living around us. क्या मतलब हुआ? Different forms of life जो हमारी surrounding में रह रही हैं, चाहे वो human है, animals है, प्लांट्स हैं, माइक्रोस्कोपिक वर्ल्ड है और मैक्रोस्कोपिक वर्ल्ड है, वो सारा हम इस यूनिट में पढ़ने वाले हैं. सो लेट्स स्टार्ट द इंट्रोडक्टरी पार्ट. बायोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ लाइफ फॉर्म एंड लिविंग प्रोसेसेस. व्हाट इज़ बायोलॉजी? बायोलॉजी मींस बायोज मींस लाइफ एंड लॉजी मींस स्टडी. तो बायोलॉजी क्या है? स्टडी ऑफ लाइफ फॉर्म एंड various processes that are included in those forms. तो वो हमारी biology हो गई. The living world comprises an amazing diversity of living organism. अब जो living world है उसमें क्या present है? उसमें diversity in living organism है. हर एक organism के बीच में कुछ ना कुछ diverse forms हैं. Early man could easily perceive the difference between inanimate matter and living organism. अब जो अर्ली मैन था वो इजीली डिफरेंस पता कर सकते थे इन एनिमेट ऑब्जेक्ट के बीच में एंड लिविंग ऑर्गेनिज्म के बीच में. नाउ व्हाट डज इन एनिमेट मीन? इन एनिमेट का मतलब है यहाँ पर जो नॉट अलाइव, जो जिंदा नहीं है. तो अकॉर्डिंग टू अर्ली मैन इन एनिमेट मैटर क्या थे? विंड, सी, फायर एट्सेट्रा. और जो लिविंग फॉर्म्स थी वो क्या थी? एनिमल्स एंड प्लांट्स. The description of living organism, including human being, began much later in human history. अब description of living organism, human being के साथ हमारी history में बहुत human history में बहुत late start हुआ. Societies which indulge in anthropocentric view of biology could register limited progress in biological knowledge. अब जो societies थी जो indulge थी anthropocentric view of biology. Now what does anthropocentric view means? जो include करता है human kind को. Anthropocentric view means regarding human kind. तो उन्होंने क्या पाया कि biology could register limited progress in biological knowledge. उनके according अभी वो progress में थे, biological knowledge की progress में थे. Systematic and monumental description of life form brought in out of necessity, detailed system of identification, nomenclature and classification. अब systematic and monumental description of life form. Systematic means एक structured and monumental means huge, क्योंकि बहुत सारी life forms हैं. तो वहाँ से क्या start हुआ? वहाँ से necessity हुई कि एक detailed system होना चाहिए identification का, nomenclature means naming का, and last classify करने का उसको. So, the biggest spin of such study was the recognition of sharing of similarities among living organism both horizontally and vertically. तो अब start हुआ कि organisms के बीच में हमने similarities find out करनी थी and differences find out करने थे और उस according उनको हमने identify करना था, name देना था and classify करना था. That all present-day living organisms are related to each other and also to the organism that ever lived on this earth. और इनसे इस study से क्या पता चलना था कि जो living organism है वो आपस में एक दूसरे से related हैं and वो related अपने किससे related हैं? जो living organism हमारी earth में कभी present भी थे, चाहे वो अब extinct हो चुके हैं, but उनका रिलेशन अभी की जो प्रेजेंट एनवायरनमेंट है या प्रेजेंट पॉपुलेशन है उनके साथ है. एंड दिस वाज अ रेवोल्यूशन व्हिच हम्बल्ड मैन एंड लेड टू कल्चरल मूवमेंट फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडायवर्सिटी. और इस वजह से क्या हुआ कि जो डिस्क्लोजर हुआ, रेवोल्यूशन मींस डिस्क्लोजर हुआ किसका? कल्चरल मूवमेंट फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, कि हमें अपनी जो बायोडाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी मीन्स जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी वैरायटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स जो एक पर्टिकुलर हैबिटेट में रहते हैं वो आते हैं हमारे बायोडाइवर्सिटी के बीच में. तो हमें ह्यूमन को ये पता चला कि हमें उसको कैसे कंजर्व करना है.
In the following chapters of this unit, you will get description including classification of animal plant from a taxonomist perspective. अभी जो आगे के chapters हैं इस unit में वहाँ पर हम एक एक करके classification पढ़ेंगे animals की and plants की from a taxonomist perspective. Not in layman language, but हम scientifically उनको जानेंगे कि वो कौन से organisms हैं और क्या हैं. तो next यहाँ पर इस पिक्चर में हमारे एक साइंटिस्ट बताए गए हैं अर्नस्ट मेयर एंड ही वाज कॉल्ड द डार्विन ऑफ 20th सेंचुरी. उनको डार्विन ऑफ 20th सेंचुरी करके नाम दिया गया था और इन्होंने बहुत से प्राइजेस भी लिए हैं. नोबेल प्राइज लिया है, इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी लिया है, क्रैफोर्ड प्राइज लिया है. तो इसके बारे में आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं एंड आई विल जंप अप टू योर लेसन. So, name of your first lesson of this unit is the living world. हमारा जो living world है वो किस चीज़ से comprise करता है. Now, let's start the chapter. How wonderful is the living world? जो हमारा living world है that is very much wonderful. और हाँ, ये wonderful है क्यों? क्योंकि यहाँ पर microscopic and macroscopic organisms present है. Small बटरफ्लाई, कलरफुल बटरफ्लाई से लेके एक लार्ज एलिफेंट, एक लार्ज डायनासोर, एक लार्ज व्हेल है. तो द वाइड रेंज ऑफ लिविंग टाइप इज़ अमेजिंग एंड दिस वाइड रेंज ऑफ लिविंग टाइप इज़ ऑल्सो अमेजिंग. द एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैबिटेट इन विच वी फाइंड लिविंग ऑर्गेनिज्म, बी इट कोल्ड माउंटेन, डेसीडियस फॉरेस्ट, ओशंस, फ्रेश वाटर लेक, डेजर्ट और हॉट स्प्रिंग्स, लीव अस स्पीचलेस. इतने एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैबिटेट हैं कि हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स को कहाँ कहाँ फाइंड कर सकते हैं. कोल्ड माउंटेन्स में. कोल्ड माउंटेन मीन्स जो आपके आर्कटिक एंड एंटार्कटिक रीजन्स हैं वहाँ पर हमें क्या है, डाइवर्सिटी मिलती है. डेसीडियस फॉरेस्ट मिलती है, ओशन, डीप ओशंस में मिलती है. जो फ्रेश वाटर लेक्स है वहाँ पर मिलती है. डेजर्ट्स है, जो हमारे बिल्कुल डेजर्ट साइड है वहाँ पर मिलते हैं. जो हॉट स्प्रिंग्स हैं, गर्म पानी के चश्मे हैं, वहाँ पर भी हमें डाइवर्सिटी मिलती है. और ये हमें क्या छोड़ देती है, स्पीचलेस कर देती है. द ब्यूटी ऑफ गैलोपिंग हॉर्स, ऑफ द माइग्रेटिंग बर्ड्स, द वैली ऑफ फ्लावर्स और द अटैकिंग शार्क इवोक्स ऑ एंड अ डीप सेंस ऑफ वंडर. तो इसमें आपको रेंज बताई गई है डिफरेंट की, जो गैलोपिंग हॉर्स है और जो माइग्रेटिंग बर्ड्स हैं, जैसे क्रेन्स आ जाती हैं, साइबेरियन क्रेन्स आ जाती हैं, द वैली ऑफ फ्लावर्स, अब बहुत सारे डिफरेंट फॉर्म ऑफ फ्लावर्स हैं, शार्क है जो अटैक करती है, वो हमें क्या करती है, इवोक ओ एंड डीप सेंस ऑफ वंडर. नाउ योर ओ मीन्स की डरा देती है और एक हमें डीप सेंस ऑफ वंडर करती है. The ecological conflict and cooperation among member of population and among population of a community, or even the molecular traffic inside a cell, makes us deeply reflect what indeed is a life. अब जो ecological conflict है, cooperation है different population में members की, and among population of community, एक small community में जो population रह रही है उनके बीच में जो conflict है, even the molecular traffic inside the cell, और एक छोटे से छोटे सेल के बीच में जो मॉलिक्यूलर ट्रैफिक है वो सारा क्या बताता है, वो हमारी लाइफ को ही एक्सप्लेन करता है. दिस क्वेश्चन हैज़ टू इम्प्लिसिट क्वेश्चंस विद इन इट. अब ये इस एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चंस और इनबिल्ट होते हैं. द फर्स्ट इज़ टेक्निकल वन एंड सीक आंसर टू व्हाट लिविंग इज एज अपोज्ड टू द नॉन लिविंग, एंड सेकेंड इज़ फिलोसोफिकल वन एंड सीक आंसर टू व्हाट इज़ द पर्पज, व्हाट द पर्पज ऑफ लाइफ इज़. तो यहाँ पर ये दो क्वेश्चन अराइज करता है. फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपका कि व्हाट लिविंग इज, लिविंग है क्या, और दूसरा फिलोसफिकल वन आता है कि जो पर्पस क्या है लाइफ का. सो एज साइंटिस्ट वी शैल नॉट अटेम्प्ट आंसरिंग द सेकंड क्वेश्चन, वी विल ट्राई टू रिफ्लेक्ट ऑन व्हाट इज लिविंग. तो जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लिविंग क्या है, हम उस पर फोकस करेंगे. So let's start it. When we try to define living, we conventionally look for distinctive characteristics exhibited by a living organism. अब जब हम बात करते हैं living की, तो हम conventionally उसको देखते हैं कि क्या कुछ characteristics होते हैं जो living organism में present होते हैं. तो उनको हम कैसे define करते हैं, कि जो living organism है वो grow करता है, reproduce करता है, उसके पास ability होती है to sense environment, sense कर सकता है environment को,
एंड रिस्पॉन्ड कर सकता है एनवायरनमेंट को. और ये सारे क्या हैं, यूनिक फीचर्स हैं जो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो शो करता है. वन कैन ऐड अ फ्यू मोर फीचर्स, जैसे कि मेटाबॉलिज्म हो गया. अब हम कुछ और फीचर्स इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे मेटाबॉलिज्म आ गया, एबिलिटी टू सेल्फ रेप्लिकेट, सेल्फ ऑर्गेनाइज, सेल्फ रेप्लिकेट, सेल्फ ऑर्गेनाइज, इंटरेक्ट एंड एमर्जेंस टू दिस लिस्ट. एंड लेट अस ट्राई अंडरस्टैंड ईच ऑफ दीज. अब हम एक एक करके इन सबको अंडरस्टैंड करेंगे. नाउ सबसे पहले हमें पता है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो क्या शो करते हैं, वो ग्रो करते हैं. फर्स्ट आपका करेक्टरिस्टिक्स, डिफाइनिंग करेक्टरिस्टिक आ जाता है, ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो, इंक्रीज इन मास एंड इंक्रीज इन नंबर. अब वो ग्रोथ किसी भी मैनर में हो सकती है, या तो मास में या इन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स में, एज ट्विन करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ग्रोथ. सो अ मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म ग्रोज बाय सेल डिविजन. अब आपको पता ही है कि जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हैं वो कैसे ग्रो करते हैं, थ्रू सेल डिविजन. इन प्लांट दिस ग्रोथ बाय सेल डिविजन अक्कर कंटिन्यूसली थ्रू आउट द लाइफ स्पैन. अब प्लांट्स के केस में ये जो ग्रोथ होती है थ्रू सेल डिविजन, ये थ्रू आउट लाइफ होती रहती है. बट इन केस ऑफ एनिमल्स दिस ग्रोथ इज सीन ओनली अप टू अ सर्टन एज. तो एनिमल्स के केस में क्या है, ये जो ग्रोथ है ये सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर सर्टेन एज तक ही दिखती है. एंड हाउ एवर सेल डिविजन अकर इन सर्टेन टिश्यूज टू रिप्लेस द लॉस्ट सेल. बट सेल डिविजन होती है पर वो सर्टेन टिश्यूज में होती है. वो किस लिए होती है, कि जो डेड सेल्स हैं उनको रिप्लेस करने के लिए होती है. बट इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ऑल ग्रो बाय सेल डिविजन. जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है वो सारे के सारे ग्रो करते हैं थ्रू द प्रोसेस ऑफ सेल डिविजन. वन कैन ईजिली ऑब्जर्व दिस इन विट्रो कल्चर बाय सिंपली काउंटिंग द नंबर ऑफ सेल्स अंडर द माइक्रोस्कोप. अब ये चीज़ हम ईजिली देख सकते हैं इन विट्रो कल्चर में. इन विट्रो मीन्स योर इन लैब. इन विट्रो का मतलब क्या होता है, यहाँ पर इन विट्रो है तो इन विट्रो का क्या मतलब होता है, इन लैबोरेटरी कंडीशंस में. ठीक है, तो हम इन विट्रो कल्चर में देख सकते हैं कि जो नंबर ऑफ सेल्स हैं वो हम माइक्रोस्कोप के अंदर इजीली काउंट कर सकते हैं. इन मेजॉरिटी ऑफ हायर एनिमल्स एंड प्लांट ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिवली इवेंट. अब जो हायर ऑर्गेनिजम्स हैं, हायर एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं, उनके केस में जो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन होगा वो म्यूचुअल होगा. तो वन मस्ट रिमेंबर दैट इंक्रीज इन बॉडी मास इज कंसिडर्ड एज ग्रोथ. अगर इंक्रीज हो रहा है बॉडी मास में तो उसको हम ग्रोथ का नाम दे देते हैं. नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट ऑल्सो ग्रो इफ़ वी टेक इंक्रीज इन बॉडी मास एज अ सर्टन क्राइटेरियन फॉर ग्रोथ. जैसे कि माउंटेंस हैं, बोल्डर्स हैं, सैंड माउंट्स हैं, तो वो भी सब क्या है, ग्रो कर रहे हैं. हाउ एवर दिस काइंड ऑफ ग्रोथ एग्जिबिटेड बाय नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट इज द एक्यूमुलेशन ऑफ मटीरियल. बट ये जो ग्रोथ हो रही है, माउंटेन बढ़ रहे हैं, सैंड माउंट्स हो रहे हैं, ये क्या है, दिस इज जस्ट एन एक्यूमुलेशन ऑफ मटीरियल. जो मटीरियल है वो एक के ऊपर एक पाइलअप हो रहे हैं. सो इन लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रोथ इज़ फ्रॉम इनसाइड. तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ कहाँ से होती है जी, अंदर से होती है. ग्रोथ देयरफॉर कैन नॉट बी टेकन एज अ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. सो हम ग्रोथ को क्या करेंगे, एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं मान सकते. कंडीशन अंडर विच इट कैन बी ऑब्जर्व इन ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म हैव टू बी एक्सप्लेन एंड देन वी अंडरस्टैंड दैट इट इज़ द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. सो अ डेड ऑर्गेनिज्म डज नॉट ग्रो. क्यों, क्योंकि एक जो डेड ऑर्गेनिज्म है वो ग्रो नहीं कर रहा है. सो अदर करेक्टर है आपका रिप्रोडक्शन. लाइकवाइज इट इज़ अ करेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. नेक्स्ट है हमारा रिप्रोडक्शन. नाउ इन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन रेफर्स टू प्रोडक्शन ऑफ प्रोजेनी पोजेसिंग फीचर्स मोर और लेस सिमिलर टू दोज ऑफ पेरेंट्स. अब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन क्या है, रिप्रोडक्शन है कि अपनी ही तरह की प्रोजेनी प्रोड्यूस करना जो कि मोर और लेस क्या है, सिमिलर है टू दोज ऑफ पेरेंट्स. मोर और लेस सिमिलर टू द पेरेंट्स. Invariably and implicitly we refer to sexual reproduction. तो ये कौन सी होती है, हमारी सेक्शुअल रिप्रोडक्शन होती है. ऑर्गेनिज्म दैट रिप्रोड्यूस बाय ए सेक्शुअल मीन्स ऑल्सो
अब ऑर्गेनिज्म है वो एसेक्सुअल मीन से भी मल्टीप्लाई करते हैं. फॉर एग्जाम्पल योर फंजाई मल्टीप्लाई एंड स्प्रेड ईजिली ड्यू टू मिलियंस ऑफ एसेक्सुअल स्पोर्स दे प्रोड्यूस. जो फंजाई है वो क्या करती है, ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड कर जाती है. क्यों? क्योंकि उसके जो स्पोर्स होते हैं वो एसेक्सुअली हमारी हमारे जो एटमोसफेयर में वहाँ पर आ जाते हैं. इन लोअर ऑर्गेनिज्म लाइक ईस्ट एंड हाइड्रा वी ऑब्जर्व बडिंग. अब इसमें आपको एग्जाम्पल दिए हैं एक एक करके, तो वो आपको ध्यान से पढ़ लेने हैं. इन प्लेनेरिया, या जिसको हम फ्लैटवर्म भी बोलते हैं, इन प्लेनेरिया फ्लैटवर्म वी ऑब्जर्व ट्रू रीजनरेशन. रीजनरेशन मीन्स अ फ्रैगमेंट ऑर्गेनाइज इन अ फ्रैगमेंटेड ऑर्गेनिज्म रीजनरेट द लॉस्ट पार्ट एंड ऑफ इट्स बॉडी एंड बिकम अ न्यू ऑर्गेनिज्म. अब इसमें प्लेनेरिया में होता क्या, अगर उसका फ्लैटवर्म का एक पार्ट है बॉडी का वो टूट जाता है या लूज हो जाता है, तो क्या होगा कि वो खुद को फिर से, वो पार्ट खुद को फिर से रीजनरेट कर सकता है और एक न्यू ऑर्गेनिज्म बना सकता है. द फंजाई द फिलामेंटस एल्गी द प्रोटोनीमा ऑफ मॉसेस ऑल ईजिली मल्टीप्लाई बाय फ्रेगमेंटेशन. तो यहाँ पर ये तीनों ही चीज़ें बहुत इम्पॉर्टेंट हैं. इन फंजाई फिलामेंटस एल्गी एंड प्रोटोनीमा ऑफ मॉसेस दे मल्टीप्लाई बाय फ्रेगमेंटेशन. अब यहाँ पर एक नाम दिया गया है फ्रेगमेंटेशन. ये सारी चीज़ें आपको आगे इस चैप्टर में एक्सपेंडेड वे में अंडरस्टैंड करवाऊंगी, बट यहाँ पर बताया गया है जो फंजाई है, एल्गी है, फिलामेंटस एल्गी है एंड जो प्रोटोनीमा ऑफ मॉस है वो कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, थ्रू फ्रेगमेंटेशन. एंड वेन इट कम्स टू यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म लाइक बैक्टीरिया एंड एल्गी, यूनिसेलुलर एल्गी और अमीबा, रिप्रोडक्शन इज सिनोनिमस ऑफ ग्रोथ. ये सिनोनिमस विद ग्रोथ, दैट इज इंक्रीज इन नंबर ऑफ सेल्स. वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड ग्रोथ एज इक्वलेंट टू इंक्रीज इन सेल नंबर और मास. हैंस वी नोटिस दैट इन सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म वी आर नॉट वेरी क्लियर अबाउट द यूजेज ऑफ दीज टू टर्म्स, ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन. फर्दर देर आर मैनी ऑर्गेनिज्म विच डू नॉट रिप्रोड्यूस. अब कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जो रिप्रोड्यूस ही नहीं करते हैं, जैसे कि म्यूल्स हैं आपके, स्टराइल वर्कर बीज हैं, इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स हैं, ठीक है, कुछ ऐसे हैं जो नहीं कर पाते हैं रिप्रोड्यूस. हैंस रिप्रोडक्शन ऑल्सो कैन नॉट बी एन इंक्लूसिव डिफाइनिंग करेक्टर ऑफ एन लिविंग ऑर्गेनिज्म. तो अब यहाँ पर हम क्या बोलेंगे कि रिप्रोडक्शन को भी हम क्या कर सकते हैं, एक डिफाइनिंग करेक्टर नहीं मान सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो रिप्रोड्यूस नहीं भी कर सकते हैं लाइफ, तो लिविंग में तो वो भी आ रहे हैं. सो ऑफ कोर्स नो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट इज केपेबल ऑफ रिप्रोड्यूसिंग और रेप्लिकेटिंग इटसेल्फ. अब नाउ अनदर करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइफ इज मेटाबॉलिज्म. मेटाबॉलिज्म नाउ व्हाट डज मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म किससे बना है? मेटाबॉलिज्म आपके टू वर्ड से जुड़कर बना है. मेटाबॉलिज्म कैटाबॉलिज्म प्लस एनाबॉलिज्म. तो इसको एक्सप्लेन करते हैं. ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म आर मेड अप ऑफ केमिकल्स. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं दे आर मेड अप ऑफ केमिकल्स. दीज केमिकल्स स्मॉल एंड बिग बिलोंगिंग टू वेरियस क्लासेस साइज फंक्शन आर कॉन्स्टेंटली बींग मेड एंड चेंज्ड इनटू सम अदर बायोमोलिक्यूल्स. अब जितने भी केमिकल हैं, चाहे वो छोटे हैं बड़े हैं, डिफरेंट क्लासेज के हैं, डिफरेंट उनका साइज है, फंक्शन अलग है, बट वो क्या करेंगे, आपस में एक दूसरे को कन्वर्ट करते हैं, चेंज करते हैं कोई और बायोमोलिक्यूल में. एंड दीज कन्वर्जन आर केमिकल रिएक्शंस और मेटाबॉलिक रिएक्शन. और ये जो कन्वर्जन होती है इनको हम क्या बोल देते हैं, केमिकल रिएक्शन और मेटाबॉलिक रिएक्शंस. देर आर थाउजेंड ऑफ मेटाबॉलिक रिएक्शन अकरिंग साइमल्टेनियसली इनसाइड ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म. एंड एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारी बॉडी के अंदर, लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर बहुत सारे केमिकल रिएक्शन या मेटाबॉलिक रिएक्शन ऑपरेट करते हैं कंटिन्यूसली, साइमल्टेनियसली, लगातार, बी दे यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर. अब वो ऑर्गेनिज्म या यूनिसेलुलर हो या मल्टीसेलुलर हो, दैट डजंट मैटर. ऑल प्लांट्स एनिमल्स फंजाई एंड माइक्रोब्स एग्जिबिट अ मेटाबॉलिज्म. तो सारे प्लांट एनिमल फंजाई और माइक्रोब्स सब में मेटाबॉलिज्म होता है. सो द सम टोटल ऑफ ऑल केमिकल रिएक्शन अकरिंग इन आर बॉडी इज कॉल्ड मेटाबॉलिज्म. तो अगर आपसे मेटाबॉलिज्म की डेफिनेशन बोले हम, तो वो क्या होगी, ये द सम टोटल ऑफ ऑल केमिकल रिएक्शन
in our body is called metabolism. No non-living object exhibit metabolism. Metabolic reaction can be demonstrated outside the body in cell-free systems. An isolated metabolic reaction outside the body of organism performed in a test tube is neither living or nor non-living. Hence, while metabolism is a defining characteristic of all living organism without exception, isolated metabolic reaction in vitro are not living thing but surely a living reaction. तो अगर हम इसको लैब कंडीशन में देखेंगे तो वहाँ पर भी हम उसको क्या बोलेंगे कि वो एक डिफाइनिंग कैरेक्टर लिविंग थिंग्स का नहीं आता है बट लिविंग रिएक्शंस को वो शो करता है. हैंस सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द बॉडी इज डिफाइनिंग फीचर ऑफ लाइफ फॉर्म. तो जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है एक बॉडी की वो क्या है डिफाइनिंग फीचर ऑफ लाइफ फॉर्म. नेक्स्ट रीड करते हैं. परहैप्स द मोस्ट ऑब्वियस एंड टेक्निकली कॉम्प्लिकेटेड फीचर ऑफ ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म इज दिस एबिलिटी टू सेंस देयर सराउंडिंग और एनवायरनमेंट एंड रिस्पॉन्ड टू दीज एनवायरमेंटल स्टिमुलाई विच कुड बी फिजिकल केमिकल और बायोलॉजिकल. अब एक ऑब्वियस एंड कॉम्प्लिकेटेड फीचर है जो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास होता है दैट इज एबिलिटी टू सेंस कि हम सेंस कर सकते हैं हमारी सराउंडिंग को कि कुछ मूवमेंट हो रही है टेम्परेचर है केमिकली कुछ चेंज है बायोलॉजिकली कुछ चेंज है तो वो हम क्या कर सकते हैं सेंस कर सकते हैं. तो ये जो एबिलिटी टू सेंस होती है वी सेंस आवर एनवायरनमेंट थ्रू अवर सेंस ऑर्गन्स. और जो प्लांट्स हैं वो कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं दे रिस्पॉन्ड टू एक्सटर्नल फैक्टर जैसे कि लाइट वाटर टेम्परेचर एंड अदर ऑर्गेनिज्म पॉल्यूटेंट्स एक्सेट्रा. ऑल ऑर्गेनिज्म फ्रॉम द प्रोकैरियोट टू मोस्ट कॉम्प्लेक्स यूकैरियोट कैन सेंस एंड रिस्पॉन्ड टू एनवायरमेंटल क्यूज. सो फोटो पीरियड अफेक्ट रिप्रोडक्शन इन सीजनल ब्रीडर बोथ प्लांट एंड एनिमल. जैसे कि फोटो पीरियड है वो अफेक्ट करता है रिप्रोडक्शन में किसके जो सीजनल ब्रीडर्स होते हैं चाहे वो प्लांट्स हो चाहे वो एनिमल हो. सो ऑल ऑर्गेनिज्म हैंडल केमिकल एंटरिंग देयर बॉडीज. ऑल ऑर्गेनिज्म देयरफॉर आर अवेयर ऑफ देयर सराउंडिंग. तो सारे के सारे ऑर्गेनिज्म क्या है वो अवेयर होते हैं कि उनकी सराउंडिंग में क्या हो रहा है. ह्यूमन बींग इज़ द ओनली ऑर्गेनिज्म हु इज़ अवेयर ऑफ हिमसेल्फ एंड हैज़ सेल्फ कॉन्शियसनेस. तो यहाँ पर एक डिफाइनिंग कैरेक्टर ऑफ ह्यूमन बताया कि ह्यूमन बींग ही एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसको वो खुद के बारे में अवेयर रहता है या अवेयर होता है और उसके पास सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है. सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है. सो कॉन्शियसनेस देयरफॉर बिकम द डिफाइनिंग प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. अब हाँ हम इसको बोल सकते हैं कि जो कॉन्शियसनेस है ये एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो गई लिविंग ऑर्गेनिज्म की. नाउ व्हेन इट कम टू ह्यूमन बींग इट इज़ ऑल द मोर डिफिकल्ट टू डिफाइन द लिविंग स्टेट. वी ऑब्जर्व पेशेंट्स लाइंग इन कोमा इन हॉस्पिटल वर्चुअली सपोर्टेड बाय मशीन्स विच रिप्लेस हार्ट एंड लंग. द पेशेंट इज अदरवाइज ब्रेन डेड. अब सपोज हम बात करते हैं कि कोई ऑर्गेनिज्म सॉरी कोई ह्यूमन है उसको कोमा हुआ है तो वो कोमा में हॉस्पिटल में है तो वहाँ पर उसका जो हार्ट एंड लंग है उसका काम वो कौन कर रही है मशीन कर रही है. अदरवाइज वो क्या है वो ब्रेन से वो डेड है. द पेशेंट हैज़ नो सेल्फ कॉन्शियसनेस. अब उसके पास कोई सेल्फ कॉन्शियसनेस उसको पता नहीं है उसके बॉडी में क्या हो रहा है. सो आर सच पेशेंट्स हु नेवर कम बैक टू नॉर्मल लाइफ लिविंग और नॉन लिविंग. तो इन केसेज में हम क्या बोलेंगे कि वो लिविंग में आते थे कि नॉन लिविंग में आते थे. सो इन हाई क्लासेज यू विल कम टू नो दैट ऑल लिविंग फिनोमिना आर ड्यू टू अंडरलाइंग इंट्रैक्शंस. अब जितने भी लिविंग फिनोमिनन हमारे आसपास होते हैं वो किस वजह से होते हैं कि जो इंट्रैक्शन होती है उस वजह से होते हैं. प्रॉपर्टीज ऑफ टिश्यू आर नॉट प्रेजेंट इन कंस्टिट्यूएंट सेल्स बट अराइज एज अ रिजल्ट ऑफ इंट्रैक्शन अमंग द कंस्टिट्यूएंट सेल. सिमिलरली प्रॉपर्टी ऑफ सेलुलर ऑर्गेनेलीज आर नॉट प्रेजेंट इन मॉलिकुलर कंस्टिट्यूएंट ऑफ ऑर्गेनेली बट अराइज एज अ रिजल्ट ऑफ इंट्रैक्शन अमंग मॉलिकुलर कंपोनेंट कंप्राइजिंग द ऑर्गेनेली. सो दीज इंट्रैक्शन रिजल्ट इन एमर्जेंट प्रॉपर्टीज एट हाई लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एंड दिस फिनोमिनन इज ट्रू इन द हायरार्की ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल कॉम्प्लेक्सिटी एट ऑल लेवल. Therefore, we can say that living organism are self-replicating. तो हम क्या बोल सकते हैं कि जो living organism है वो क्या है वो self-replicating है evolving and self-regulating interactive system. So biology is the story of life on earth. So biology में क्या हम पढ़ते हैं life की जो
कहानी है हमारी अर्थ पे, उसको रीड करते हैं. बायोलॉजी स्टोरी ऑफ एवोल्यूशन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑन द अर्थ. ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म जो अभी हैं या पास्ट में थे या जो फ्यूचर में होंगे, दे आर लिंक्ड टू वन अनदर बाय शेयरिंग अ कॉमन जेनेटिक मटीरियल बट वेयरिंग डिग्रीज. तो कॉमन जेनेटिक मटीरियल क्या है जो हमें मैच करता है? वो हमारा डीएनए होता है. सो नाउ नेक्स्ट, डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी. थैंक यू.